हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सबका स्वागत है। फिर से हम आ चुके हैं मेले पर। गाइस मेला हो चुका है ख़त्म। देखते हैं ख़त्म होने के बाद कैसा सीन है मेले का। अंदर चलते हैं। कितनी तेज़ी से काम होता है गाइस। मेला रात को ख़त्म हो जाता है और रात के समय ही काम चालू हो जाता है झूले वूले उतरने का। मैं आपको दिखाता हूँ मेले ख़त्म होने का सीन। देखिए टीन बीन दिखने लगी हैं। देखिए गाइस, देखिए ये मिल गया हमारा दोस्त और मुझसे। अरे बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है आप। अब यार लगवाया था, हटवाएगा भी। ये देखिए सब गाइस दुकान वुकान हट चुकी हैं। है सब कंकाल वंकाल दिख रहा है। देखिए गाइस कितनी तेज़ी से काम चल रहा है। अभी पूरा 24 घंटे नहीं हुए हैं मेले को ख़त्म हुए हुए। और देखिए सब उलट पुलट हो चुका है मेले के अंदर। सब चीज़ें निकल चुकी हैं और थोड़ी चीज़ें जा भी चुकी हैं। ओ मेले, ये बड़ा वाला झूला, इसकी तो सारी कंडियाँ ही उतर गई। देख सकते हैं गाइस। देखिए क्रेन विरेन आ चुके हैं झूलों वूलों को उतारने के लिए। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। अरे गाइस ये देखिए धीरे धीरे काम चल रहा है। डंडे वंडे उतर रहे हैं। अब तो बजे 2-4 दिन गाय घूमेंगी यहाँ पे। ये देखिएगा। अरे नाव देख सकते हैं हम, नाव का सीन। नाव का तो नीचे का ही ढांचा निकाल दिया सबसे पहले। अभी पर बड़ा वाले का आस पास की चीज़ें हटाई हैं, वो उसमें कुछ नहीं करा है। दुकानें तो आए तो रात ही रात में हट गई यार। जो भी है बच्चे, बड़ा वाले में अभी काम ना हुआ, हो रहा है धीरे धीरे। ये देखिए टोरा टोरा भी पूरा हट गया। अब वो रेल वाली गाड़ी भी पूरी हट गई। कितनी तेजी से काम हो रहा है देख सकते हैं। मतलब जितनी जल्दी लगता नहीं है इतनी जल्दी हट गया। ये 24 घंटे नहीं हुए हैं। आप सामने मौत का कुआं देख सकते हैं। और मारे नहीं हाले कौन है। देख सकते हैं कितनी तेजी से काम चल रहा है। और ये मौत के कुएं की गाड़ियाँ, मौत की कुएं की गाड़ियाँ। और ये सब धीरे धीरे सामान उतर रहा है मौत के कुएं में से। देखिए गाइस ये रस्सी द्वारा इस नीचे आएगा, इस रस्सी द्वारा शायद। और ये गाड़ियाँ खड़ी हैं जो है चलती थी मौत के कुएं में। देखते हैं कैसा सीन होना अंदर का गाड़ी का। ये ब्रेक ब्रेक हो गए ना जी, आप मुड़ कैसे जामे हैं। देख सकते हैं गाइस। आइए चलते हैं मौत के कुएं के अंदर। वो चले चले अंदर चलें, जाने देंगे। काम चल रहा हो भाई। ये गाइस मैंने बोला था रस्सी द्वारा नीचे आएगा। ये रस्सी द्वारा नीचे आ चुका है। अब ये दूसरा बोल्ट खोलेंगे, दूसरा भी नीचे आएगा। चल रहा है, आ जाए यार अंदर, फिर ना देख के आएंगे। देखते हैं गाइस मौत की कुएं का अंदर का सीन। देख सकते हैं गाइस अब हम आ चुके हैं मौत की कुएं के अंदर। चलो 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 चलो, बोल दिया हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ, हट जाओ। हट गए, हट गए, हट गए, हट गए, हट गए। अभी दुकानें वुकानें रह गई होंगी पर अंदर की वो तो चले हैं 1-2 दिन दुकानें। गाइस अभी गलियों की दुकानें रह गई हैं, वो इतनी जल्दी नहीं हटी हैं। वो 1-2 दिन चलती हैं शायद। और जो आइसक्रीम वाइसक्रीम झूले वूले सब उलट पुलट हो चुके हैं। ये देखिए मतलब ये धीरे धीरे सामान पैक कर रहे हैं ये लोग भी। रात को लोग आएंगे, खरीद के ले आते हैं कुछ ना कुछ।
धीरे धीरे काम चल रहा है। हर माल 100। गाय ये सब लोग भी बाहर के होते हैं। मैंने अभी पूछा इनसे तो उन्होंने बोला या तो हम बिसरपुर जाएंगे या बदायूं, वहाँ पे मेला लग रहा होगा शायद, तो ये लोग वहीं पे दुकान लगाएंगे दोबारा। कुछ लोग अभी आराम कर रहे हैं, कुछ लोगों ने अभी अपनी दुकान खोली नहीं है। ये देखिए झुमके, हाँ चला। तू क्या हीरो है जो तेरी वीडियो ना हुआ मैं? अभी तुम यहीं क्यों? कहाँ क्यों? अच्छा तो आप और कहीं लगाओगे मेला? आप कहाँ पे लगाओगे? अच्छा तो ऐसे ही चलता रहता है तुम लोगों का? ओह देखा गाइस, हमने पूछा इनसे, चूरन हाजमा करेगा? अरे निकल गई निकल गई निकल गई निकल गई निकल गई। देखते हैं मुंबई वाले बड़ा पाव का क्या सिस्टम चल रहा है इस समय। मुंबई का बड़ा पाव अब सिस्टम हल्का हो चुका है। ये देखिए भाजी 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 भाजी, ये भेलपूरी का सिस्टम। कम से कम अभी है ना, कम से कम 2 दिन और चलेगा मेला ये, मतलब ऐसा ही उलट पुलट था। गाइस हमारा शहर अब बहुत सुनसान हो चुका है क्योंकि मेला जा चुका है। अब मेले के बिना तो अब कुछ नहीं। क्या पिएगा? पिलाओ। चले गाइस पेप्सी पीते हैं, पेप्सी पीते हैं। पेप्सी पेटीएम है, पेटीएम ना है चल बनवा। जब तक ये पेप्सी बन नहीं तब तक मैं आपको दिखाता हूँ इधर का सीन। बताओ भटूरा देख कितना बड़ा भटूरा। अभी क्या है भटूरा? अच्छा आलू पराठा ना, लेना कुछ ना, लेना कुछ ना। नान खटाई, मेरठ की मशहूर नान खटाई। तो आप लोग यहीं क्यों, कहाँ के हो? कहाँ से? दिवाई से। अब कहाँ आओगे? खुर्जा, वहाँ लग रहा है मेला। बदायूं तो लग रहा है मेला। बदायूं नहीं जाते हम। अच्छा खुर्जा जाओगे? जाती तो घर में। हाँ पहले तो घर ही जाओगे। नहीं पहले घर जाते थे। अच्छा अच्छा अच्छा, वहाँ परमानेंट मेला रहता है क्या? ये बात है। अच्छा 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 अच्छा, सबका अलग अलग सीन है, मतलब कोई कहीं जाता है कोई कहीं जाता है, अपना अपना चलता रहता है। भारत माता की जय। अब ये गंदी हो जाएगी, इस पर धूल जम जाएंगी, कबूतर वबूतर आके बैठेंगे, यही होगा मेला ख़त्म हो जाएगा तो। गैस बन रही है, ये बनी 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 गैस बन गई। ये घुसाड़ी बोतल बनाई जे बनाई जे बनाई जे बनाई बनाई आ गई। ये आ गया हमारा सोडा, कोका कोला सोडा। कहते हैं ऐसे मालूम आप लोग बहुत तेज निकला भाई ये। चलो भाई आप ऐसे ही ना निकल लेना दिन।
मेरे में थोड़ा डाली है यार, निकल जाएगी। पागल मैं नहीं आया वैसे। गैस बंद नहीं है, नमक डाल दिया था निकल गई थी, इस मारे नहीं देखा हुआ है। पेप्सी पी ली गाइस, पी चुके हैं पेप्सी और अब चलते हैं आगे की तरफ। ये पकौड़ी का भी सीन रहेगा 4-5 दिन तक। और देख सकते हैं मेला कोतवाली भी सब उलट पुलट हो चुकी है। और ये भी देख सकते हैं आप, पकौड़ी वकौड़ी चल रही हैं धीरे धीरे। और मेले के स्टेज की तो धज्जियाँ उड़ गई, फुल धज्जियाँ उड़ गई। पकौड़ी पकौड़ी। तो गाइस अब चलते हैं गणेश मंदिर की तरफ, वहाँ का भी दिखाता हूँ क्या सीन है। चलो। तो ये गाइस हम जा रहे हैं गणेश मंदिर, और गणेश मंदिर आने वाला है बस। सब कुछ हट चुका है, देख सकते हैं आप सब कुछ। मुंबई वाला निकला है। ये भी हट जाएगा, हट जाएगा, हट जाएगा। और देख सकते हैं ये लाइट वाइट है सब हट चुकी हैं, सब सुनसान हो गया पहले की तरह, मेले से पहले जो भी था। अंदर चलते हैं, अंदर देखते हैं सीन। देख सकते हैं गाइस हमारे गणेश जी बाबा, बोलो गणपति बप्पा मोरिया। और देख सकते हैं आप भोलेनाथ की चढ़ाई सब उलट पुलट हो चुकी है, सारे दर्शन बंद, सब कुछ बंद। ये देखिए अब अगले साल रथ यात्रा आएगी, दोबारा फिर से यहाँ पर रौनक होगी बहुत शानदार तरीके से। सब कुछ बंद हो चुका है, ये गेट बंद हो जाएंगे, सब बंद हो जाएगा। तो जब मूर्ति वूर्ति दिखाते हैं ज़रा, ये देख सकते हैं। और ये तेरी सब मूर्तियों की डेकोरेशन उतर गई, सब सामान ले जा रहे हैं अपना अपना जो भी था। देखिए भाई ये हनुमान जी हमारे। मतलब सब मेला ख़त्म होते ही सब उलट पुलट हो चुका है गाइस। आप देख सकते हैं सामने कितना अच्छा सजा हुआ था, पर अब कितना वैसा लग रहा है, बहुत ही सुनसान सा, बहुत ही। तो गाइस इसी बात पे अब ब्लॉग ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और अगर आपको ब्लॉग ये सच्ची में अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को सब्सक्राइब करवा देना। चलते हैं गाइस अब, और मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय बाय।